अभी आपका टाइम चल रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं? मत पूछो बंदर भाई, ये इंसान लोग भी गजब है। 15 दिन ठुस ठुस के खिलाएंगे, उसके बाद तुरंत छोड़ देंगे। उसके बाद अगर किसी इंसान के छत पे गलती से भी बैठ गए तो लोग पत्थर मार के भगा देते हैं। ये कैसा भागती है बताओ? ये बिल्कुल गलत है, इसका विरोध करता हूँ। अच्छा, इन 15 दिनों में कहाँ कहाँ से लोग आते हैं? मेरा एरिया बहुत बड़ा है, पूरे भारत के लोग, नेपाल, हर जगह मुझे जानते। तब तो आपका यूनिटी भी चलता होगा। हाँ, उसका प्रेसिडेंट मैं ही हूँ। मेरे पास अभी टाइम नहीं है भाई, फिर कभी आपसे बात करूंगा। बर्बर कॉल आ रहा है कस्टमर का। थैंक यू। Download ShareChat.